ऐसा जानवर है जो काफी समझदार होता है और जब बात इंसानों की नकल उतारने की हो तो बंदर इसमें माहिर है। कुछ लोग बंदरों को खिलाते पिलाते हैं, जबकि अधिकतर लोग इनसे बचकर ही चलते हैं, क्योंकि भैया बंदर सामान चुरा कर भागने में भी काफी माहिर होते हैं। आपको बता दें कि एक शख्स ने अपना जन्मदिन जंगल में मनाने का फैसला किया और इसके लिए वो अपने दोस्तों के साथ केक लेकर जंगल पहुंचा, लेकिन अचानक से बंदर आया और केक लेकर भाग गया। इसके बाद बंदर केक को लेकर पेड़ पर चढ़ गया और अपने साथियों के साथ इसे खाया। घटना कहां और कब हुई फिलहाल इसकी जानकारी नहीं है, लेकिन ये वीडियो काफी वायरल हो रहा है। रिपोर्ट वीडियो डेस्क, newstrack.com।